सब्सक्राइब कीजिए ठाकुर टेक्नोलॉजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, मान लीजिए अगर आपका मोबाइल का कार्ड, मेमोरी कार्ड अगर ख़राब हो जाए सडनली, तो आप क्या करोगे? आप सोच ही करोगे, और इससे ज़्यादा आप कर भी कह सकते हो। दोस्तों, इसमें आपका जितना भी डेटा हो वो सब चला ही जाएगा। मेमोरी कार्ड ख़राब हो जाएगा तो आप डेटा रिकवर भी नहीं कर सकते हैं। आप जो भी फ़ोटोज़ होते हैं सब आपके चले जाते हैं। दोस्तों, अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप मेमोरी कार्ड कैसे सही करें, वो भी सिर्फ 2 मिनट में। दोस्तों, आप अपना ख़राब मेमोरी कार्ड आसानी से सही कर सकते हैं। इसके लिए आपको कुछ ज़्यादा झंझट करने की ज़रूरत नहीं होगी, एंड आप जो डेटा आपका चला जाएगा वो भी आप वापस से रिकवर कर सकते हैं। दोस्तों मैं हूँ गौरव और आप देख रहे हैं ठाकुर टेक्नोलॉजी यूट्यूब चैनल को। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, आपको करना क्या है मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आपका मेमोरी कार्ड अगर ख़राब हो जाता है तो आप कैसे सही करें उसको। सबसे पहले दोस्तों, आप मेमोरी कार्ड लीजिए। अपना मेमोरी कार्ड लेने के बाद जो तांबे की पत्तियाँ हैं आप उनको पहले अच्छे से पेट्रोल से साफ़ कर लें। ध्यान रखिए पेट्रोल से, और ज़्यादा ताकत ना लगाए ताकि पत्तियाँ बाहर निकल कर ना आ जाए। तो आप उसको पहले पत्तियों को साफ़ कर ले पेट्रोल से। उसके बाद आप थोड़ी नुकीली चीज़ होती है, सुई वगैरह, तो आप कोई भी नुकीली चीज़ लें, सुई वगैरह, जिससे आप वो जो पत्तियाँ होती है तांबे की उसको आप अच्छे से कुतर लें। उसके बाद आप अपने कार्ड को साफ़ कर लें, एंड आप उसको आप कंप्यूटर से कनेक्ट करें, किसी भी पीसी सिस्टम से कनेक्ट कर जो आपके मोबाइल जो मेमोरी कार्ड में डाटा है उसको आप एक बैकअप ले लें, और बैकअप लेने के बाद आप उसको फॉर्मेट कर लें। फॉर्मेट कर आप वापस से वो डाटा अपने मेमोरी कार्ड में डालकर आप आसानी से यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपका डाटा इससे डिलीट हो गया है एंड या फिर शो नहीं हो रहा है तो आप रिकूआ करके एक सॉफ्टवेयर आता है, आप वो यूज़ करें। उससे आपकी जो डिलीट हुई फाइल्स वो आप वापस से आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।